नमस्ते मेमन फास्ट न्यूज मे स्वागत वसई न्यायालय इमारत समितीद्वारे दोन सप्टेंबरपासून वकिलांचे बेमुदत धरणे आंदोलन वसई न्यायालयाची ब्रिटिशकालीन इमारत जवळजवळ सत्तर वर्षे जुनी इमारत आहे नवीन इमारतीसाठी राज्य शासनाने जागा मंजूर केली आहे मात्र अद्यापही प्रशासकीय मंजुरी न मिळाल्यामुळे इमारतीचे काम सुरू झाले नाही यासाठी तालुक्यातील सर्व वकील संघटना एकत्र येऊन न्यायालयाच्या इमारतीचे काम तात्काळ सुरू करण्यासाठी वकिलांमार्फत स्थापन केलेल्या वसई न्यायालयात इमारत समितीद्वारे दोन सप्टेंबर पासून तीव्र आंदोलन सुरू केले आहे हे आंदोलन बेमुदत असल्याचे समजते न्यायालयाची इमारत मिळाली पाहिजे अशा घोषणांसह वसई न्यायालय पारनाका एसटी डेपो जी जी कॉलेज ते पुन्हा वसई न्यायालय अशा पद्धतीने रॅली काढण्यात आली निवडणुकीच्या आत व आचारसंहिता लागण्याच्या पूर्वी इमारतीला प्रशासकीय मंजुरी मिळून कामकाज सुरू करा यासाठी शासनाचं लक्ष वेधून घेण्यासाठी हे आजच आंदोलन करण्यात आले या आंदोलनामध्ये तालुक्यातील सर्व महिला महिला पुरुष वकील तथा चारही संघटनेचे पदाधिकारी सभासद यांनी उत्स्फूर्तपणे सहभाग घेतला जोपर्यंत शासन वसई न्यायालयाच्या नवीन इमारतीला प्रशासकीय मंजुरी देत नाही तोपर्यंत आंदोलन सुरू राहील असं वसई न्यायालय इमारत समितीद्वारे जाहीर करण्यात आले शासनाने याबाबत तात्काळ हालचाली करून वसई न्या न्यायालयासाठी नियोजित असलेली सार्वजनिक बांधकाम विभागाच्या जागेला तात्काळ प्रशासकीय मंजुरी देऊन नागरिक पक्षकार वकील यांना होणारा त्रास कमी करावा कोर्टासाठी सुसज्ज इमारत व्हावी ही मागणी मागील अनेक वर्ष वकिलांमार्फत होत आहे त्यानुसार वसई येथील सिटी सर्वे नंबर तीनशे शहात्तरमध्ये उच्च न्यायालयाने इमारत बांधण्यासाठी मंजुरी दिली आहे मात्र ही जागा नावे करण्यासाठी प्रशासकीय पातळीवर प्रचंड विलंब होत आहे लवकरात लवकर शासनाने सदर जागा कोर्टाच्या नावे करावी व कोर्टाची सुसज्ज इमारत बांधण्यात यावी न्यायाधीशांची संख्या वाढवावी व न्यायालयीन प्रकरणाचा निवाळा लवकर व्हावा यासाठी वकिलांच्या व आंदोलनाला सर्वांनी पाठिंबा द्यावा ऐसे आवाहन सर्व वकील अन्य संगठन ने मार्फत करने धन्यवाद। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। इस काल में 1950 के पहले दी हुई है। उसके बाद कोई जगह वसई कोर्ट के लिए नहीं आई है। अभी वसई की आबादी बढ़ गई है पचपन हजार मैटर्स आए दस लाख लोग आबाद उसमें जो है वो बाधी है इसके लिए वसई को जब भी पहला मिलना चाहिए जमीन मिलेगी तो बिल्डिंग बनेगी तो वजह वसी की पी डब्ल्यू डी की जो लैंड है वो फिफ्टी एट घंटा लैंड हमको देने के लिए हमारे ऑनरेबल हाई कोर्ट ने रेजुलेशन पास करके गवर्नमेंट को भेजा है पर गवर्नमेंट की तरफ से उसको जल्दी उसको सुनवाई नहीं हो रही है निर्णय नहीं हो रहा है सर लगता है कहाँ से ये देरी हो रही है ये जो है जो प्रशासन जो रहता है वो प्रशासनों से देरी हो रही है हम लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं अभी फाइल मंत्रालय में गई है लास्ट स्टेज पे है और आचार संहिता लग सकती है तो हमको डर है कि कहाँ आचार संहिता में हमारी फाइल के ऊपर निर्णय कहाँ रुक न जाए सर हमने सुना है कि नायगांव में आपको जगह पास करी गई है नायगांव में हमको जगह दी थी पर वह जगह जो है वह उधर आदिवासी का मीट उत्पादक संग्रह का लीज था वो लीज कैंसल नहीं हुआ था इसके लिए वो हाईकोर्ट ने वो जगह मंजूर नहीं की आपका ये आंदोलन जो है कब से शुरू है आप कब से पाठपुरा कर रहे हैं वैसे तो हम तो पहले आचोले से लेके पिछले दस साल से दो दो हजार दस से ये लैंड के पीछे है पहले आचोले में जी जगह दी थी पर वो भी टिकड़ी के ऊपर थी वो रद्द हो गई बाद में उमेला की हो गई बाद में सन सिटी की भी देखी और अभी लास्ट है तो पंद्रह साल से हम लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं और पिछले दो साल से हम लोग पीडब्ल्यू के लैंड के पीछे हैं अलग अलग संगठना है कितनी संगठनों का यहाँ आपको इस आंदोलन में सहयोग है चार संघना है पर सब संगठना इसके लिए एक साथ आंदोलन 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 क्या विषय विषय ऐसा है कि कोर्ट प्रमाइसिस जो है ये 75 फाइव ईयर्स ओल्ड है और इस प्रमाइसिस को तो उस समय का जो पॉपुलेशन था उसको ध्यान में रखते हुए बनाया गया या अलॉट किया गया था कोर्ट बिल्डिंग के लिए आज वसी तालुका का जो पॉपुलेशन है इट इज मोर देन अराउंड थर्टी फाइव लैक्स उसके लिए ये जो कोर्ट है यहाँ पे वो कम है नियरली फोर्टी फाइव टू फिफ्टी की यहाँ पे रिक्वायरमेंट है और यहाँ पे जो कोर्ट वर्किंग कर रहे हैं वो तो नौ ऐसी दस बोर्ड है जिसकी वजह से क्या होता है जस्टिस होता नहीं है डिले होता है डिस्पोजल नहीं है केसेस चलते नहीं है ये सारी डिफिकल्टीज है कितने तो तो साल से आप कोर्ट को विस्तार करने की मांग कर रहे हैं और इसकी क्या जानकारी कहाँ पर जगह अलॉट आया फिफ्टीन टू ट्वेंटी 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 टू ट्वेंटी फाइव ईयर्स हमारी ये मांग जारी है जगह जो अभी अलॉट हुई है ये कोर्ट के पीछे विलेज मालूम सेवन कुंटाज ऑफ लैंड ये अलॉट हुई है जो हाई कोर्ट में जनवरी 24 में रेजिडेंसी पास करके कोर्ट के लिए अलाउ करके दी है लेकिन वो सेवेंटी एक्सेप्ट जो है वो पी के नाम से है और वो नाम कोर्ट का चढ़ने तक ये हमारा आंदोलन है बिकॉज इसके लिए बहुत डिले हुआ है अब तक हुआ नहीं फाइल कहाँ अटक रही है क्या मुश्किल है फाइल अभी मंत्रालय में जो हमारी जानकारी है फाइल मंत्रालय में है और मंत्रालय में इंजीनियर्स के पास उनकी टेबल पे ये फाइल तो पड़ी हुई है जैसा की आप जानते हैं की अभी आने वाले हैं और अगर आचार संहिता लग जाएगी तो उसके बाद जो हमारा हम लोग जो फाइट करके हम लोग जो यहाँ तक हमारी चीजें डेवलपमेंट लेके आए हैं वो वही पे स्टॉप हो जाएगा इसलिए हमारा ये आंदोलन है की जो फाइल हमारी स्टॉप हुई है भूमिका सांगा आणि माहिती द्या आज आम्ही इथे आंदोलन केलेले आहेत हे नवीन बिल्डिंगसाठी जे प्रलंबित आहे आणि होत नाही त्यासाठी आम्हाला आज रोडवर उतरावं लागलं आणि आंदोलन करावं लागलं कारण पुढे इलेक्शन आहे आणि जे आचारसंहिता लागली तर हे जे आम्ही मेहनत केलेली आहे हे जागा जे सेंक्शन झालेली आहे ती होणार नाही